हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल इंडियन फूड ऑफिशियल पर, जहां हम लाते हैं सेहत और सुंदरता से जुड़ी आसान और असरदार घरेलू टिप्स। दोस्तों, मौसम बदलते ही सबसे पहले जो परेशानी घर करती है वो है खांसी और जुकाम। गले में खराश, नाक बंद, छींके और सिर दर्द, ये सब इतने आम हो गए हैं कि हर दूसरा व्यक्ति परेशान रहता है। लेकिन आज हम आपको बताएंगे खांसी जुकाम के 7 सबसे असरदार घरेलू नुस्खे, जो न केवल जल्दी आराम देंगे बल्कि बिना किसी दवा के प्राकृतिक तरीके से आपको ठीक करेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आखिर में हम एक बोनस रेमेडी भी शेयर करेंगे जो बहुत कम लोग जानते हैं। नंबर 1, अदरक शहद का कमाल। दोस्तों, अदरक को तो हर घर में मसालों का राजा कहा जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अदरक और शहद का मिश्रण खांसी के लिए सबसे तेज असर दिखाता है? कैसे बनाएं? एक छोटा टुकड़ा अदरक को कद्दूकस कर लीजिए। उसमें 1 चम्मच शुद्ध शहद मिलाइए। अब इस मिश्रण को दिन में 2 बार खाएं, सुबह खाली पेट और रात को सोने से पहले। कैसे काम करता है? अदरक में पाए जाने वाले एंटी इंफ्लेमेटरी गुण गले की सूजन को शांत करते हैं। वहीं शहद गले को कोटिंग देकर सूखेपन और जलन को कम करता है। अगर सूखी खांसी है तो ये नुस्खा जादू जैसा असर करता है। नंबर 2, तुलसी और काली मिर्च की काढ़ा थेरेपी। भारत में तुलसी को घर की डॉक्टर कहा जाता है। तुलसी, काली मिर्च और अदरक मिलकर शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं। बनाने की विधि: 4 से 5 तुलसी की पत्तियां लें, आधा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च और आधा इंच अदरक डालें। 1 कप पानी में इसे 5 से 7 मिनट तक उबालें। फिर छानकर हल्का गुनगुना होने पर 1 चम्मच शहद मिलाएं। सेवन: इसे दिन में 2 बार पिएं, सुबह खाली पेट और शाम को। यह काढ़ा शरीर की ठंडक को बाहर निकालकर बलगम को ढीला करता है। नंबर 3, नींबू और शहद का उपाय। जब जुकाम में गला बैठ जाता है या आवाज भारी हो जाती है, तब नींबू शहद एक बहुत बढ़िया उपाय है। तरीका: आधा नींबू लें और उसका रस निकालें। उसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं। हल्का गुनगुना पानी डालें और धीरे धीरे चुस्कियों में पिएं। फायदा: नींबू में विटामिन सी की मात्रा ज्यादा होती है, जो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। शहद गले की सूजन को कम करता है और बैक्टीरिया को मारता है। नंबर 4, हल्दी वाला दूध, दादी माँ का अमृत। यह तो हर भारतीय घर की सबसे पुरानी और भरोसेमंद दवा है। कैसे बनाएं? 1 गिलास दूध को उबालें। उसमें आधा चम्मच हल्दी डालें। चाहे तो 1 चुटकी काली मिर्च भी डालें, इससे हल्दी का असर कई गुना बढ़ जाता है। सोने से पहले गर्म गर्म पी लें। असर: हल्दी में मौजूद करक्यूमिन गले के संक्रमण को खत्म करता है और इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। रात भर में ही गले का दर्द और खांसी काफी हद तक कम हो जाती है। नंबर 5, भाप लेना। जब नाक बंद हो या गले में खराश हो, तो भाप लेना सबसे आसान और असरदार तरीका है। भाप लेने का तरीका: 1 बड़े बर्तन में गर्म पानी डालें। उसमें 2-3 बूंदे यूकेलिप्टस ऑयल या पुदीने का तेल डालें। सिर पर तौलिया रखकर 5-7 मिनट तक धीरे धीरे भाप लें। ध्यान रखें, भाप लेते वक्त आंखें बंद रखें और दूरी बनाए रखें ताकि जलन न हो। यह नाक की जकड़न खोलता है, बलगम को बाहर निकालता है और सांस लेना आसान करता है। नंबर 6, दालचीनी शहद का मिश्रण। दालचीनी सिर्फ स्वाद बढ़ाने के लिए नहीं, बल्कि एक शक्तिशाली औषधि भी है।
खाने का तरीका। आधा चम्मच दालचीनी पाउडर में 1 चम्मच शहद मिलाएं। इसे सुबह शाम चम्मच से खाएं। फायदा। यह गले की खराश को कम करता है, खांसी को नियंत्रित करता है और शरीर में गर्मी पैदा करता है। सर्दियों में यह नुस्खा सबसे ज्यादा फायदेमंद है। नंबर 7, लहसुन और सरसों के तेल का इस्तेमाल। ये नुस्खा थोड़ा अलग लेकिन बहुत असरदार है। कैसे करें? 2 लहसुन की कलियां लें और उन्हें सरसों के तेल में गर्म करें जब तक वे हल्की भूरी न हो जाएं। तेल ठंडा होने पर उससे छाती, गले और तलवों की हल्की मालिश करें। असर। लहसुन में मौजूद सल्फर कंपाउंड्स बैक्टीरिया को खत्म करते हैं। तेल की गर्मी शरीर की ठंडक निकालती है और खांसी जुकाम से जल्दी राहत मिलती है। बोनस रेमेडी, नमक के पानी से गरारे। अगर आपका गला बैठ गया है या खराश ज्यादा है तो दिन में 2 बार नमक के पानी से गरारे करें। यह गले के इन्फेक्शन को तुरंत शांत करता है और गले को साफ रखता है। तो दोस्तों, ये थे खांसी और जुकाम के 7 सबसे असरदार घरेलू नुस्खे, जो न केवल आपके शरीर को जल्दी ठीक करेंगे बल्कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी मजबूत बनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि ऐसे ही और सेहतमंद वीडियो आप तक पहुंचते रहें। कमेंट में जरूर बताइए आपको इनमें से कौन सा नुस्खा सबसे ज्यादा असरदार लगा। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, खुश रहें और हर दिन कुछ नया सीखते रहें।